तो जी मेरे भाई ये कबूतर है, वो देख लो। अभी धूप नहीं है फिर इतना चौड़ा रिंग दिख रहा है माशाल्लाह से। तो जी मेरे भाई कबूतर का शौक करें कल पर कल दूमे का भाई। एंटिक रिंगदार आंखों के अंदर है भाई। अभी ना तो धूप हो रही है और ना कोई बंदा है मेरे पास जो मैं इसकी वीडियो बना सकूं भाई। कबूतर बहुत अच्छा है, रिंगदार आंख के अंदर है भाई। ये उस्ताद सरफराज जी वाली नस्ल है। जोड़ दे वो कबूतर देख लो माशाल्लाह से, कलपरा कलदूमा। मकोया नहीं है, वीडियो में हो सकता है मकोया लग रहा हो। बिल्कुल एंटिक रिंगदार आंख के अंदर कबूतर है भाई। बहुत अच्छी क्वालिटी में, छोटा सा कबूतर बिल्कुल देख लो। ये उन्हीं के यहाँ से आया हुआ है भाई, एलिया भाई के यहाँ से। तो जी मेरे भाई ये कबूतर है, वो देख लो। अभी धूप नहीं है फिर इतना चौड़ा रिंग दिख रहा है माशाल्लाह से। बिल्कुल बरसात हो रही है, देखो अभी दिखाता हूँ भाई आपको। पानी बरस रहा है अभी भी, ये देख लो। ज़मीन पर अभी भी पानी बरस रहा है, बरसात हो रही है फिर भी देखो आंखें देखो कितनी क्लियर आ रही हैं इसके भी। और बहुत एंटिक आंखों में कबूतर है माशाल्लाह से। ये देख लो, गुलाबी पलकों का।